Hello children, we are studying chapter share capital. Today I will discuss about the topic call scenario. So let's start. It may happen that shareholder do not pay the call amount on due date when any shareholder fails to pay the amount due on allotment or any one of the calls. Such amount is known as call scenario or unpaid calls. Call scenario represent the debit balance of all the calls account. Such amount shall appear as notes to account. Refer chapter 3rd. However, where a company maintain call in arrear account, it need to pass the following additional entry: call in arrear account debit, to share first and call account, to share second and final call. Call in arrear bought into account. The article of association of company may empower the director to charge interest at a stipulated rate on calls in arrear. If the articles are silent in this regard, the rule contained in table A shall be applicable, which state that the interest at a rate not exceeding 5% per annum shall have to be paid on all unpaid amount on share for the period intervening between the day fixed or payment and the time of actual payment thereof. On receipt of the call amount together with interest, the amount of interest shall be credited to interest account, while call money shall be credited to the respective call account or the call in arrear account. When the shareholder makes the payment on call in arrear together with interest, the entry will be passed following. So the student, call in arrears meaning when the shareholder has not paid the amount for call, that is called in arrear. जब कोई shareholder अपनी call sin की जो amount है वो pay नहीं कर पाता है तो उसे हम call in arrear कहते हैं. अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि article association of company के according, अगर कोई shareholder company को at the time of allotment call, कि जब उसको allotment की गई, first call की गई और वो पैसा पे नहीं कर पाता है, तो वहाँ पर कंपनी की तरफ से 5% तक का उसके ऊपर इंटरेस्ट एज अ पेनल्टी और एज अ इंटरेस्ट चार्ज वहाँ पर किया जा सकता है कंपनी की तरफ से. लेकिन अगर शेयर होल्डर की वहाँ पर कुछ टाइम के लिए जो ड्यू पीरियड चल रहा है उसके लिए अगर वो परमिशन लेता है और वो कहता है कि मैं इनको कंटिन्यू करूँगा आफ्टर सम टाइम, तो कंपनी वहाँ पर क्या करेगी, कंपनी 5% का इंटरेस्ट उसके जो कॉल है उस पर चार्ज करेगी. और अब वो शेयर होल्डर अपनी कॉल मनी के साथ, अपनी फर्स्ट कॉल या अलॉटमेंट जो है अमाउंट है उसके साथ इंटरेस्ट की जो रेट है उसको प्लस करके वो कंपनी को पे कर सकता है और अपने शेयर्स को कंटिन्यू कर सकता है. तो यहाँ पर सबसे पहले बताया गया कि अगर कॉल इन एरियर का मतलब है कि जब कोई शेयर होल्डर अपनी जो कॉल्स हैं उनको पेमेंट नहीं करता है, तो उस टाइम पर एक जो वहाँ पर कैटेगरी वहाँ पर शो हो जाएगी वो हो जाएगी कॉल इन एरियर की, और वहाँ पर हम उस टाइम पर कॉल इन एरियर की ये जनरल एंट्री पास करेंगे, जिसको हमने लास्ट जो प्रीवियस क्वेश्चन थे वहाँ पर मैंने आपको बताया कि कैसे हम कॉल इन एरियर की एंट्री को प्रिपेयर करते हैं. दूसरे यहाँ पर पैराग्राफ में बताया है कि अगर वो जो शेयर होल्डर है वो अपने शेयर्स को कंटिन्यू करता है, तो वहाँ पर उसके पास ये भी राइट है कि वो अपनी कॉल मनी प्लस इंटरेस्ट को पे करके कंपनी में अपने शेयर जो हैं उनको क्या कर सकता है, कंटिन्यू कर सकता है. लेकिन जब तक कंपनी में शेयर होल्डर कॉल अमाउंट पे नहीं करता है, तो कंपनी की तरफ से 5% तक का इंटरेस्ट उसकी जो एज अ चार्ज है वो कंपनी की तरफ से चार्ज होंगे. On receipt of the call amount together with interest, the amount of interest shall be credited to interest account, while call money shall be credited to the respective call account or call to arrear account. तो यहाँ पर जब shareholder call money with interest जब pay कर देगा, तो उसके जो interest है वो अलग credit हो जाएगा interest में, और जो call है वो अलग credit हो जाएंगी. तो वहाँ से जो उसका call in arrear का जो अभी account था वो close हो जाएगा और उसके share फिर से एक बार जो है वो continue हो जाएंगे. That time we will prepare general entry. Bank account debit to call in arrear account to interest account. Calls in arrear receive with interest, कि जो call in arrear में आ रहा था वो हमें interest के साथ receive हो चुका है. Note, if nothing is specified, there is no need to take the interest on call in arrear account and record the above entry. कि अगर कोई इस तरह का specified वहाँ पर provision नहीं है, तो हम इस general entry को नहीं भी बनाएंगे और simply call in arrear यहाँ पर share capital account debit या call in arrear account to interest account ये भी यहाँ पर बन जाएगी. अब यहाँ पर एक question है, example number 3rd. Chronic Limited issued 10,000 equity share.
₹10 ईच पेबल एट ₹250 ऑन एप्लीकेशन, ₹3 ऑन अलॉटमेंट, ₹2 ऑन फर्स्ट कॉल एंड बैलेंस ऑन ₹2.50 ऑन द फाइनल कॉल. ऑल द शेयर वर फुली सब्सक्राइब एंड पेड एक्सेप्ट ऑफ अ शेयर होल्डर हैविंग 100 शेयर हु कुड नॉट पे फॉर द फाइनल कॉल. गिव जनरल एंट्री टू रिकॉर्ड दीज ट्रांजेक्शंस. चलिए तो हम क्वेश्चन का जो वर्किंग नोट है वो प्रिपेयर करते हैं. क्रॉनिक लिमिटेड इशू 10,000 इक्विटी शेयर ₹10 ईच. तो कंपनी जो है वहाँ पर इशू कर रही है अपने 10,000 शेयर्स को और ₹10 का एक शेयर है तो इसका मतलब कंपनी को ₹1,00,000 जो है वो रिसीव करने हैं. अब यहाँ पर नेक्स्ट है कि ₹2.50 ऑन एप्लीकेशन, ₹3 ऑन अलॉटमेंट, ₹2 ऑन फर्स्ट कॉल एंड बैलेंस ऑन फाइनल. तो यहाँ पर ₹10 की जो अमाउंट है शेयर की उसको कंपनी ने 4 कैटेगरी में डिवाइड किया. फर्स्ट एप्लीकेशन, सेकंड इज अलॉटमेंट, थर्ड फर्स्ट कॉल एंड लास्ट फाइनल कॉल. अब यहाँ पर ₹2 की जो इंस्टॉलमेंट है ₹2.50 ऑन एप्लीकेशन, यहाँ पर आपको एज ₹2.50 एज एप्लीकेशन इंटरेस्ट जो है वो रिसीव होंगे. ₹3 की आपकी अलॉटमेंट है, ₹2 आपका फर्स्ट कॉल अमाउंट है और यहाँ पर जो फाइनल ₹2.50 की फाइनल कॉल है. अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंपनी को इनसे सभी पैसे जो हैं वो रिसीव हो चुके हैं लेकिन एक कोई शेयर होल्डर ऐसा है जिसके पास हमारे 100 शेयर हैं और इसने हमारी फाइनल कॉल जो है वो हमें पे नहीं की. तो इस तरह से सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं कि एक कंपनी ने इशू किए 10,000 शेयर, ₹10 का एक शेयर है तो आपको अब यहाँ पर पब्लिक की तरफ से जो सब्सक्रिप्शन होगा, जो अमाउंट आपको रिसीव होगी वो आपकी ₹1,00,000 की होगी, जिसके लिए ₹10 की जो अमाउंटमेंट है वहाँ पर कंपनी ने उसको 4 इंस्टॉलमेंट में यहाँ पर डिवाइड किया. फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है एप्लीकेशन, सेकंड अलॉटमेंट, थर्ड फर्स्ट कॉल और लास्ट है फाइनल कॉल. अब ₹10 की जो अमाउंट है वो आपको इस तरह से जो पब्लिक है वो आपको पे करेगी इंटू 10,000. तो इसका मतलब है 12,500 आपको रिसीव होंगे एप्लीकेशन में इंटू 10,000, 30,000 हमें रिसीव होंगे अलॉटमेंट पे इंटू 10,000, 20,000 हमें रिसीव होंगे फर्स्ट कॉल में और इंटू 10,000 हमें रिसीव होंगे 12,500. तो इस तरह से हमें जो है ये पेमेंट रिसीव होगी पब्लिक से. सो चिल्ड्रन यहाँ पे हमें ₹10 की जो अमाउंट है उसके लिए कंपनी की तरफ से 4 इंस्टॉलमेंट जो है वो डिवाइड की गई हैं और इन 4 इंस्टॉलमेंट के अकॉर्डिंग कंपनी को इस तरह से जो अमाउंट है वो रिसीव होगी. अब यहाँ पर हमने देखना है कि सबसे पहले एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव होगी कंपनी को 25,000, अलॉटमेंट 30,000, इसके बाद फर्स्ट कॉल 20,000, लास्ट कॉल 20,000. अब यहाँ पर कंपनी बता रही है कि एक शेयर होल्डर था जिसके पास 100 शेयर थे. सपोज इसके पास 100 शेयर थे और ₹10 का एक शेयर की वैल्यू है तो ये हमें ₹1,000 देगा लेकिन इसने इन इंस्टॉलमेंट जो हमने इंस्टॉलमेंट बनाई है एप्लीकेशन, अलॉटमेंट, फर्स्ट और फाइनल, तो कंपनी कह रही है कि इसने हमें सब पैसा दे दिया, पूरा पैसा इसने पे किया लेकिन जो फाइनल कॉल की अमाउंट थी वो पे इसकी तरफ से नहीं की गई. तो एप्लीकेशन की 2.50 की अमाउंट थी और शेयर इसके पास थे 100, तो इसका मतलब 250 रुपीज़ इसने हमें पे किया एप्लीकेशन इनटू यहाँ पर 100 शेयर हैं और इनटू ₹3 की अलॉटमेंट है, ₹300 अलॉटमेंट में हमें पे हुए. नेक्स्ट 100 इसके पास शेयर हैं और ₹2 की जो फर्स्ट कॉल है वो है तो ₹200 हमें फर्स्ट, तो इसका मतलब यहाँ पर जो फाइनल कॉल है, फाइनल 100 हमारे शेयर हैं और 2.50 की कॉल अमाउंट है तो ₹250 हमें रिसीव नहीं हुआ. तो इसका मतलब है कि ₹1,000 हमें इस शेयर होल्डर से मिलने चाहिए थे लेकिन हमें ये एप्लीकेशन अमाउंट, अलॉटमेंट अमाउंट, तो हमें 1,000 की अमाउंट इस शेयर होल्डर से रिसीव होनी थी लेकिन ₹2.50 अमाउंट हमें रिसीव हुई एप्लीकेशन, 300 ऑन अलॉटमेंट, 200 ऑन फर्स्ट कॉल एंड लास्ट जो 250 की अमाउंट थी फाइनल की वो हमें इस शेयर होल्डर से रिसीव नहीं हुई, जिसे हम कहेंगे कॉल्स इन एरियर. और अब हम बस इस एक कॉल के लिए बाकी जो जनरल एंट्री है वो हमारी सेम प्रिपेयर होगी. तो चलिए देखते हैं जनरल एंट्री किस तरह से यहाँ पर पास हो रही है. फर्स्ट जनरल एंट्री, बैंक अकाउंट डेबिट ₹25,000, टू शेयर एप्लीकेशन अकाउंट, मनी रिसीव ऑन एप्लीकेशन फॉर 10,000 शेयर
₹250 पर शेयर। इक्विटी शेयर एप्लीकेशन से हमें कितना मिला 25,000 टू शेयर कैपिटल अकाउंट, जिसको हमने शेयर कैपिटल से इन्वेस्ट कर दिया। ट्रांसफर ऑफ एप्लीकेशन मनी ऑन 10,000 शेयर टू शेयर कैपिटल। सेकंड अलॉटमेंट 30,000 टू शेयर कैपिटल, बैंक में डिपॉजिट हुए, बैंक अकाउंट डेबिट 30,000 टू शेयर अलॉटमेंट। इसी तरह से यहाँ पर फर्स्ट कॉल तक की जो जनरल एंट्री है वो सेम है, क्योंकि एक जो 100 शेयर होल्डर वाला हमारा शेयर होल्डर है उसने हमें केवल फाइनल पेमेंट नहीं की, बाकी सारी पेमेंट उसकी तरफ से की गई है। तो यहाँ पर अलॉटमेंट 30,000 है, फर्स्ट कॉल भी 20,000 है, लास्ट कॉल में यहाँ पर डिफरेंस है। सेकेंड और फाइनल कॉल में हमें 25,000 रुपीज़ मिलने चाहिए थे, लेकिन यहाँ पर फाइनल कॉल मनी ड्यू, कितनी मनी ड्यू है 25,000, बैंक अकाउंट डेबिट 24,750, कॉल इन एरियर अकाउंट डेबिट 250। हमें यहाँ पर कॉल इन एरियर जो रिसीव नहीं हुआ शेयर से वो है 250 का अमाउंट। तो यही अमाउंट हमारे लिए क्या कहलाएगी, कॉल इन एरियर अकाउंट डेबिट, ये हमारा नुकसान है। तो हम ये डेबिट करेंगे टू शेयर सेकंड एंड फाइनल कॉल अकाउंट 25,000। फाइनल कॉल मनी रिसीव एक्सेप्ट दैट ऑफ 100 शेयर, कि सभी शेयर होल्डर से फाइनल अमाउंट जो है वो रिसीव कर की जा चुकी है, लेकिन जो 100 शेयर होल्डर है उसने 250 रुपीज हमें पे नहीं किया, जिसे हम कॉल इन एरियर के अकाउंट में ऐड करेंगे। नाउ आई विल डिस्कस द टॉपिक कॉल्स इन एडवांस। अब यहाँ पर हमने फर्स्ट टॉपिक में देखा कि जब कोई शेयर होल्डर अपनी जो अमाउंट है कॉल की उनको पेमेंट नहीं कर पाता है ड्यूरिंग टाइम पर, तो कंपनी उसके ऊपर पहले चार्ज करती है एक इंटरेस्ट जो चार्ज है, एक इंटरेस्ट जो परसेंटेज है वो चार्ज कर रही है। तो वहाँ पर बताया गया कि 5% से ज़्यादा कंपनी एज ए इंटरेस्ट चार्ज नहीं कर सकती किसी भी शेयर होल्डर पे, ये कंपनी एक्ट का रूल है। और 25 उसके बाद जो है कि अगर शेयर होल्डर आफ्टर सम टाइम, कुछ टाइम उसने जो आपसे अलॉट किया है या जो कुछ टाइम की उसने परमिशन वहाँ से आपसे परमिट की है, अगर उस टाइमिंग के अकॉर्डिंग और ड्यूरिंग दैट पीरियड उसी टाइमिंग में वो अपने शेयर्स को चाहे तो कंटिन्यू कर सकता है, जिसके लिए उसके पास एक प्रोविजन है कि वो अपने शेयर की अमाउंट जो कॉल अमाउंट है उसको प्लस इंटरेस्ट पे करके आप अपने शेयर्स को कंटिन्यू कर सकता है इन द कंपनी। तो यहाँ पर अब वहाँ उसने कंपनी ने बताया कि कॉल इन एरियर जब कोई शेयर होल्डर एट द टाइम नॉट पे द मनी, उस टाइम पर पेमेंट नहीं करता है हमारे कॉल्स की या अलॉटमेंट मनी की, तो हम उसके ऊपर 5% जो है वो इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। तो यहाँ पर सपोज आपको कंपनी को पैसा नहीं मिला तो कंपनी ने वहाँ पर एज अ पेनल्टी वहाँ पर चार्ज कर दिया इंटरेस्ट। लेकिन अगर कोई शेयर होल्डर सपोज आपको जल्दी पैसा दे देता है और एडवांस में पैसा देता है, तो उसके लिए क्या प्रोविजन है या क्या राइट्स है शेयर होल्डर के पास, ये हम यहाँ पर पढ़ेंगे। कॉल्स इन एडवांस, समटाइम्स सम शेयर होल्डर्स पे अ पार्ट और द होल अमाउंट of the call not yet made. The amount so received from the shareholder is known as calls in advance. The amount received in advance is a liability of the company and should be credited to calls in advance account. यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब कोई शेयर होल्डर अपना पूरा पैसा जितना भी उसके ऊपर ड्यू है वो पूरी जो पेमेंट है शेयर होल्डर की तरफ से कंपनी को कर दी जाती है, तो उसे हम कॉल इन एडवांस कहते हैं। द अमाउंट रिसीव इन एडवांस इज अ लाइबिलिटी, शेयर होल्डर ने एडवांस में आपको पेमेंट कर दी है तो ये कंपनी के ऊपर अब क्या है, एक लाइबिलिटी है ऑफ द कंपनी एंड शुड बी क्रेडिटेड टू कॉल इन एडवांस अकाउंट। द अमाउंट रिसीव विल बी एडजस्टेड टूवर्ड द पेमेंट ऑफ कॉल एंड वैन दे बिकम्स ड्यू। टेबल ए ऑफ कंपनी एक्ट प्रोवाइड फॉर द पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट ऑन कॉल इन एडवांस एट अ रेट नॉट एक्सीडिंग 6% पर एनम। वहाँ पर जब शेयर होल्डर एट द टाइम ऑफ अलॉटमेंट, एट द टाइम ऑफ फर्स्ट कॉल नॉट पे द मनी, तो जब वहाँ पर वो इन सब में पैसा पेमेंट नहीं करता तो कंपनी वहाँ पर एक पेनल्टी चार्ज कर रही है, एक चार्ज लगा रही है उसके ऊपर, एक्स्ट्रा चार्जेस अप्लाई कर रही है, जिसे हम कह रहे हैं कि वो 5% तक की उसकी लिमिट है। और कंपनी उससे चाहे अब शेयर होल्डर 5% प्लस कॉल जो अमाउंट है उसको पे करके अपने शेयर को कंटिन्यू कर सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब कोई शेयर होल्डर अपनी सभी कॉल की जो अमाउंट है, अपना पूरा पैसा है जो एडवांस में पे कर रहा है, तो कंपनी अब उसको 6% तक का इंटरेस्ट पे करेगी। तो आपके पास पैसे पहले आए, कंपनी के ऊपर लायबिलिटी बन चुकी है, तो कंपनी भी उसको 6% तक का जो इंटरेस्ट है वो पे करेगी, जो जो कंपनी जो जो शेयर होल्डर है उसका ये एक तरह से प्रॉफिट हो जाएगा।
द फॉलोइंग जनरल एंट्री इज रिकॉर्डेड फॉर द अमाउंट ऑफ कॉल रिसीव इन एडवांस. अगर आपको पेमेंट जो है वो एडवांस में मिलती है तो हम जनरल एंट्री पास करेंगे. बैंक अकाउंट डेबिट टू कॉल्स इन अकाउंट अमाउंट रिसीव ऑन कॉल इन एडवांस ऑन द ड्यू डेट ऑफ कॉल अमाउंट ऑफ कॉल इन एडवांस इज एडजस्टेड बाय द फॉलोइंग एंट्री. कि जो हमें यहाँ पर कॉल इन एडवांस से अमाउंट मिली है बैंक में उसको हम किस तरह से एडजस्ट करेंगे. तो ये एडजस्टिंग एंट्री है और ये जो एडवांस अमाउंट है बैंक में उसके लिए एंट्री है. द बैलेंस इन कॉल इन एडवांस अकाउंट इज शोन एज ए सेपरेट आइटम ऑन द लाइबिलिटी साइड ऑफ कंपनी बैलेंस शीट अंडर द हेड करंट लाइबिलिटीज. आपको जो एडवांस है वो अमाउंट आपको रिसीव हुई है तो उसके लिए जो कंपनी में हेड है वो है करंट लाइबिलिटीज. तो आपकी वो करंट लाइबिलिटीज बन चुकी है एज सब हेड अंडर द अदर करंट लाइबिलिटीज बट नॉट इन एडिड टू द अमाउंट ऑफ पेड अप कैपिटल. तो हम उसको पेड अप कैपिटल नहीं कहेंगे कि हमने कॉल किया उसने पे किया. वो तो उसने पूरा पैसा जो है वो हमें एडवांस में पे किया है तो वो कॉल इन एडवांस की कैटेगरी में यहाँ पर मेंशन किया जाएगा. एज कॉल इन एडवांस इज अ लाइबिलिटी ऑफ द कंपनी इट इज अंडर ऑब्लिगेशन ऑफ प्रोवाइडेड बाय द आर्टिकल टू पे इंटरेस्ट ऑन सच अमाउंट फ्रॉम द डेट ऑफ इट्स रिसिप्ट अप टू द डेट व्हेन एप्रोप्रिएट कॉल इज ड्यू फॉर पेमेंट. अ स्टिपुलेशन इज जनरली मेड इन द आर्टिकल रिगार्डिंग द रेट एट विच इंटरेस्ट इज पेबल. हाउ एवर इफ आर्टिकल आर साइलेंट ऑन दिस अकाउंट टेबल ए इज एप्लीकेबल विच प्रोवाइड फॉर इंटरेस्ट ऑन कॉल इन एडवांस एट अ रेट नॉट एक्सीडिंग 6% पर एनम. अगर कोई शेयर होल्डर अपनी जो पेमेंट है कॉल की वो एडवांस में पे करता है तो कंपनी 6% तक उसको इंटरेस्ट पे कर सकती है बट इससे ज़्यादा नहीं. The accounting treatment of interest on call is advance as follow. For payment of interest, interest on call in advance account debit to bank account. Interest paid on call in advance. Second entry for interest due. Interest on call in advance account debit to sundry shareholders account. Interest paid on call in advance. Now the question is, Konica Limited registered with an authorized capital of rupees 2 lakh. Divided into 2000 share of rupees 100 each issued for subscription of rupees 1000 share payable at rupees 25 per share on application 30 on allotment 20 on first call and the balance last call when required. Application money on 1000 share were duly received and allotment was made to them. The allotment amount was received in full but when the first call was made one shareholder failed to pay the amount on 100 share held by him and another shareholder with 50 share paid the entire amount on his share. The company did not make any other call past the necessary general entry. So now I will explain the question. So children, अब question है हमारे पास. इक्विटी शेयर कैपिटल कंपनी ने अपनी जो ऑथराइज कैपिटल है उसको दिखाया है 2 लाख रुपीज़ जिसके लिए कंपनी ने अपने आप को शेयर में डिवाइड किया 2000 100 रुपीज़ का एक शेयर है तो 2 लाख रुपीज़ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट पब्लिक की तरफ से किया जाएगा. बट कंपनी इशूड 2000 शेयर कंपनी ने अपने बनाए लेकिन उसमें से 1000 शेयर जो है कंपनी अभी इशू कर रही है और उससे जो पैसा है वो इन्वेस्ट कर रही है. 1000 जो शेयर हैं और 100 रुपीज़ की ईच वैल्यू है तो इसका मतलब 1 लाख रुपीज़ आपको यहाँ पर कलेक्ट होंगे. अब 100 की जो इंस्टॉलमेंट है उसको कंपनी ने यहाँ 4 इंस्टॉलमेंट में डिवाइड किया है. एप्लीकेशन 25 अलॉटमेंट 30 फर्स्ट कॉल 20 एंड फाइनल 25. अब यहाँ पर क्वेश्चन में बताया गया है कि कंपनी ने अभी जो तीनों इंस्टॉलमेंट है उन सबसे जो पैसे हैं वो रिसीव कर लिए हैं लेकिन फाइनल कॉल जो है वो कंपनी की तरफ से अभी शेयर होल्डर्स को नहीं की गई है. अब यहाँ पर 1000 शेयर हैं इसमें से बताया गया है कि जो 1000 शेयर थे इन 1000 में से कोई 2 शेयर होल्डर हमारे ऐसे थे जिन्होंने हमें कुछ पेमेंट नहीं की. 100 शेयर होल्डर वाला कोई सपोज ऐसा शेयर होल्डर है जो हमें 100 शेयर पे 100 रुपीज़ ईच वैल्यू के अकॉर्डिंग 10,000 रुपीज़ पे करता और यहाँ पर 25 × 100 एप्लीकेशन 2500 अलॉटमेंट 3000 फर्स्ट कॉल 2000 फाइनल कॉल 2500. तो यहाँ पर इसने क्या किया इसने एप्लीकेशन और अमाउंट पे की अलॉटमेंट भी पे की और यहाँ पर फर्स्ट कॉल जो है वो पेमेंट नहीं कर पाया और फर्स्ट जो फाइनल कॉल है वो अभी कंपनी की तरफ से इस शेयर होल्डर्स को नहीं की गई. तो यहाँ पर जो पेमेंट नहीं हुई वो हमारी कॉल इन एरियर बन चुकी है. अब यहाँ पर दूसरा जो शेयर होल्डर है उसके पास 50 शेयर है इंटू 100 रुपीज़ ईच एक शेयर की वैल्यू 100 रुपीज़ है तो एप्लीकेशन 30 अलॉटमेंट 30 फर्स्ट कॉल 20 एंड फाइनल कॉल 25.
तो इस तरह से जो 50 शेयर होल्डर वाला हमारा जो शेयर होल्डर है उसको हमें पेमेंट पे करनी है 1250 ऑन एप्लीकेशन, 1500 ऑन अलॉटमेंट, 1000 इन फाइनल कॉल एंड सॉरी फर्स्ट कॉल एंड फाइनल 1250 रुपीज़। यहाँ पर कंपनी की तरफ से जो फाइनल कॉल है वो पेमेंट के लिए नहीं कॉल किया गया है, 3 जो कॉल है वहाँ पर इसने तीनों कॉल की पेमेंट यहाँ पर की गई। लेकिन क्वेश्चन में बताया कि जो 50 जो शेयर होल्डर वाला शेयर होल्डर है उसने हमें सारी पेमेंट जो है वो कर दी है, तो इसने ये जो पैसा हमें दिया लेकिन हमारी तरफ से इसको अभी कोई कॉल नहीं की गई थी, तो ये हमारे लिए क्या बन गया, कॉल इन एडवांस। तो एक देखिए क्वेश्चन में कॉल इन एरियर है कि जिसने हमें ये फाइनल जो कॉल थी उसकी पेमेंट नहीं की है, फर्स्ट कॉल की पेमेंट नहीं की है, इट इज़ कॉल इन एरियर। और यहाँ पर जो शेयर होल्डर है उसने हमें एडवांस में फाइनल कॉल प्लस फर्स्ट कॉल दोनों की अमाउंट जो है वो पे कर दी है, जिसे हम कॉल इन एडवांस कहेंगे। सो चिल्ड्रन टुडे आई हैव डिस्कस अबाउट द कॉल इन एरियर एंड कॉल इन एडवांस, सो यू विल बी प्रैक्टिस दिस क्वेश्चन। टेक केयर, गुड बाय।